हे गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस, हम लोग अभी आए हुए हैं करोल बाग गांधी टायर्स पर। यहीं से ही हमने टायर लिया था, तो आज हम इसको फिर से यहाँ पे लगवाने के लिए आए हैं। तो मेरे पुराने टायर में भी अभी इतना कुछ इशू है नहीं, बट अच्छी रोड ग्रिप और मतलब अगर आप बेटर चीज़ यूज़ कर सकते हो तो बेटर चीज़ यूज़ करना चाहिए। तो हम लोग ने मिशलिन का जो टायर है वो परचेज़ किया था, एंड अभी यही हम रिप्लेस करके मिशलिन का टायर लगाने वाले हैं। Growing up ain't easy. Too many things to do weekly. Too many thoughts to think deeply. तो गैस, बहुत ही इजी सा प्रोसेस था एक्चुअली। हमारा ऑलरेडी जो भी टायर अगर वगैरह था वो हमने पहले रिमूव कर दिया था। Too many thoughts to be sleeping. Yeah. Oh my God, I'm not eating. I feel so empty, I'm receding. And all of my friends are misleading. All of these posts and the lives they're leading. Yeah. Oh no way, I ain't gonna stand for this today. I'ma keep my head down, I'm okay. I don't wanna listen to a word they say. And we all know fear is a slogan, yeah. And we all feel broken, yeah. And we all outspoken. Need someone who could just go shout. तो ये रहा हमारा पुराना वाला टायर जो कि MRF का था, एंड अभी यहाँ पे लग रहा है हमारा नया टायर मिशलिन स्ट्रीट 2 पायलट। ये टायर बहुत ज़्यादा अच्छा है, ट्रस्ट मी गाइस। मतलब हम लोग का पहले प्लान था अपोलो अल्फा H1 लेने का, बट ड्यू टू सम बजट कंस्ट्रेंट्स हमने मतलब मिशलिन पे स्विच किया था। और ये टायर के साथ हमको 3 इयर्स का अनकंडीशनल वारंटी मिला है। मतलब टायर कट्टा फटा कुछ भी रहेगा तो वो हमारा वारंटी में कवर हो जाएगा। ये टायर हम एक्चुअली एक दिन पहले ही भैया से ख़रीद के ले गए थे, हम घर ले आए थे। हमने सोचा हमारे इधर ही हम लगवा लेंगे, बट देन इशू ये था कि मतलब यहाँ हमारे आसपास सब लोग बहुत ज़्यादा चार्ज कर रहे थे इसको मतलब लगाने के लिए। सो व्हाट वी डिड, हम लोग फिर से भैया के पास गए एंड हमको कुछ भी पैसा देना नहीं पड़ा एक्स्ट्रा, एंड वो टायर चेंज हो गया। एंड इसको मतलब हार्डली 10 to 15 मिनट्स लगे थे, उससे भी जल्दी हो जाता। एक्चुअली संडे का दिन था तो बहुत ज़्यादा टाइम लगा उसकी वजह से। I struggle in this place, been in circles several days, never knowing the right way. Yeah. Sometimes I struggle in this place, people look the other way, and we all deal with our pain. Oh yeah. No, I'm not down, no, I'm not out. If I got a voice, they gon' hear me shout. I can make my own choice and we've all got a mouth. I'ma make noise, yeah, that I don't doubt. I don't feel failure, not yet. Mistakes they make, yeah, better don't regret. And like Drake said, man, I'm upset. Too many people out here wasting their breath, yeah, yeah. And still I feel like we've just all been going crazy. Too many people need to find themselves some safety. Just take control of your life. तो गाइस, ये हमारा लग चुका है मिशलिन स्ट्रीट पायलट 2। Can always save Sometimes I struggle in this place, been in circles several days, never knowing the right way. Yeah. Sometimes I struggle in this place.